तो गाइस जय हिंद सभी को। देखिए इस पेड़ का नाम अमरूद है। आप देख सकते हैं इस पे अमरूद के फल भी लगे हैं। इसकी जो क्वालिटी है, पहली चीज़ ये फल देता है अमरूद का। दूसरा पॉइंट है, ये आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसकी पत्तियों का और इसके फल का और इसकी छाल का दवाइयाँ बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। तीसरा पॉइंट ये है, ये एंटीऑक्सीडेंट है इसका फल और विटामिन सी होता है इसके फल में। चौथा पॉइंट ये है, अमरूद का पेड़ बहुत आसानी से उगाया जा सकता है। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय गाइस।